नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल द वैदिक कॉलेज में। और एक बहुत ही चौंकाने वाली खबर आ रही है दोस्तों कफ सिरप के बारे में कि कई सारी कंपनीज़ के कफ सिरप्स जो हैं, वो स्टैंडर्ड टेस्ट में फ़ेल हो गए हैं। तो अगर आप इनमें से कोई यूज़ करते हो तो प्लीज़ उनको यूज़ करना बंद कर दें अंटिल फर्दर नोटिस बाय द जो सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, जब तक उनके बारे में सही रिपोर्ट नहीं आती है तो आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमें लाइक, सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आए तो शेयर भी कर सकते हैं। हुआ क्या था कि हाल फिलहाल की बात नहीं है, पिछले साल की बात है कि लगभग लगभग 70 बच्चे गाम्बिया अफ्रीका की एक कंट्री है, उनकी जान चली गई। जब उनका एनालिसिस किया गया तो पता चला कि उनकी जो है एक्यूट किडनी इंजरी हो गई थी उनको, जो कि लिंक था किससे, डायरेक्टली कफ एंड कोल्ड सिरप से। और ये सिरप वो बच्चे किस कंपनी का पी रहे थे, वो पी रहे थे इंडियन मैन्युफैक्चरर, एक कंपनी है मेडन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। ठीक है। उसके बाद WHO ने इनके खिलाफ अलार्म लगाया था, है ना। पूरे इंडियन कफ सिरप्स के बारे में ही उन्होंने एक चेतावनी दे दी थी कि इंडियन जो कफ सिरप्स हैं वो बहुत ही मतलब स्टैंडर्ड्स को मैच नहीं कर रहे हैं, तो आप जो पी रहे हो उसको पियो। अभी आप समझ सकते हो कि अगर WHO बोल रहा है तो पूरी दुनिया ने अलार्म के तरीके से लिया होगा, और हमारा प्रोडक्ट जो जाता है विदेशों में उसकी सेल्स घट गई होगी। तो ऑब्वियस सी बात है, इंडियन गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व हो गया। उन्होंने अपना यहाँ पे टेस्ट करवाने के आदेश दिए कि आप टेस्ट करो। तो टोटल जो है, जो जो ऑर्गेनाइजेशन रिस्पॉन्सिबल है टेस्टिंग के लिए इंडिया में, उसका नाम है सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन। उसने टोटल 2104 टेस्ट किए, जिनमें से 128 टेस्ट, ठीक है, जो कि 54 कंपनियों के सैंपल्स हैं, वो स्टैंडर्ड को मैच नहीं कर पाए। ये टोटल 6% माना जा सकता है हुए। अब ये बहुत ही डरावने वाली बात थी, है ना। तो अब गवर्नमेंट ने क्या किया है कि सीधा सीधा आदेश दे दिया कि अनलेस अंटिल यू हैव अ सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस, ठीक है, इन इस ऑर्गेनाइजेशन से या फिर और भी ऑर्गेनाइजेशन से जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं सर्टिफिकेट्स देने के लिए। फॉर एग्जांपल आपके हैं कई सारे नेशनल सेंट्रल ड्रग्स टेस्टिंग लैब्स हैं, मुंबई में है, हैदराबाद में है, चेन्नई में है। और वैसे ही है आपकी रीजनल ड्रग्स टेस्टिंग रीजनल ड्रग्स टेस्टिंग लैब चंडीगढ़ में। तो जब तक ये लोग नहीं देंगे तो आप नहीं एक्सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो और डिटेल एनालिसिस अगर हम इसका देखें तो आप देखो कि गुजरात की जो टेस्टिंग लैब है, वहाँ पे 385 सैंपल्स को कलेक्ट किया गया था। उसमें से 51 वर फाउंड टू बी सब स्टैंडर्ड, है ना। और गाजियाबाद की लैब ने 502 सैंपल्स को उठाया था, जिसमें से 29 सब स्टैंडर्ड पाए गए। ऐसी अलग अलग लैब्स ने पाया है अलग अलग जगह पे कि वो सब स्टैंडर्ड्स थे। तो पूरी दुनिया में अगर बात करें दोस्तों, तो अभी तक टोटल 141 डेथ हो चुकी है सिर्फ और सिर्फ कफ सिरप से, जो कि इंडिया में प्रोड्यूस हुआ था उसके वजह से। तो ये सच में मतलब गंभीर और चौंकाने वाली रिपोर्ट है। और इनमें जिनका नाम सामने आया है, जिन कंपनीज का ज़्यादातर, वो तो एक तो है उसमें से नोएडा बेस्ड मारियन बायोटेक कफ सिरप, है ना, जिसकी वजह से उज्बेकिस्तान में 18 बच्चों की जान चली गई थी। फिर दूसरा जो बहुत ज़्यादा सामने आया जिसका नाम, वो ऑब्वियसली है हरियाणा बेस्ड मेडन फार्मास्यूटिकल्स, जिसका प्रोडक्ट कफ सिरप के 4 प्रोडक्ट चलते हैं। आप इनका नाम देख लीजिए, प्रोमेथेजिन ओरल सॉल्यूशन, कोफैक्स माइलिन बेबी कफ सिरप, मैकॉफ बेबी कफ सिरप और मैग्रिप एंड कोल्ड सिरप। ये सब के सब WHO ने इनको अलर्ट पे डाल दिया है कि आप ये ना पिए। तो अगर आप भी इनमें से कुछ यूज़ करते हैं तो आप थोड़ा ध्यान रखिए, इनको अवॉइड करिएगा, कुछ और ले लें। मैं ऐसा नहीं कर रहा हमेशा के लिए अवॉइड करिए, फॉर द टाइमिंग अवॉइड कर सकते हैं जब तक कि फर्दर इनके प्रति पॉजिटिव रिपोर्ट्स नहीं आती है। फिलहाल ये सब सैंपल में भी फेल हो चुके हैं, कुछ एक जो हो चुके हैं। मैं इन कंपनीज की बात नहीं कर रहा, और भी बहुत सारी हैं
जो फेल हो चुके हैं। आप चाहें तो सेंट्रल ड्रग्स स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन के वेबसाइट पे जाकर के उनका नाम भी देख सकते हैं। कुल मिला के 50 इंडियन कंपनीज रडार में हैं, जिनको कि जो पास नहीं कर पाई हैं क्वालिटी टेस्ट। तो ये लोग सुधार करेंगे अपना, ऑब्वियस सी बात है। इनको मार्केट में सर्वाइव करना है, तो ऑब्वियसली ये लोग सुधार करेंगे और चेंजेस ला करके उसको बेटर करेंगे। तो फिलहाल ये थी रिपोर्ट जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट थी दोस्तों, सामने आई है आज ही, तो ये मैंने आपसे शेयर की है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।